आज हमारे मित्र कमल नयन जी जोशी का जन्मदिन है। इनका जन्मदिन 2 अक्टूबर को आता है। कमल जी बेसिकली निर्मल छाया के कोर मेंबर हैं। जब हम छोटे थे, 6 क्लास में थे, तब से हम लोग प्लांट साथ में लगा रहे हैं। जब भी मैं कहीं जाता था तो इनको साथ में लेके जाता था। तो ये भी निर्मल छाया के लिए एक बड़ा अचीवमेंट है कि जो कोर मेंबर थे वो बने हुए हैं और सभी का साथ मिलने से ये कार्य आगे बढ़ा। तो हम उनके जन्मदिवस पर प्रभु से यही कामना करेंगे कि वो हमेशा खुश रहे, प्रसन्न रहें, प्रभु का आशीर्वाद उन पर हमेशा बना रहे। इसी के साथ जन्मदिवस की एक बार फिर शुभकामनाएं। जय श्री राम।